अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे आप सब? ठीक ठाक है। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। दोस्तों, मैं अपने व्लॉग के लिए अपनी छत पे आ चुका हूँ। आज मौसम भी बहुत प्यारा है, धूप बड़ी प्यारी लगी हुई है। तो मैंने अपनी मुर्गी या अपने बर्ड्स को खोल दिया कि यार ये भी ज़रा धूप को एंजॉय करें, मज़ा करें। सारी रात जिस केज में ये बंद रहते हैं, ये भी इधर इनको धूप नहीं मिलती, सर्दी होती है। तो मैंने जल्दी खोल दी। मैं कहा सारे दिन ये धूप को एंजॉय करें। मेरी एक मुर्गा मुर्गी वहाँ खेल रहे हैं। उस कचरे के अंदर दाना जो है वो निकाल के खा रहे हैं। ये पुरानी वाली मुर्गियाँ यहाँ पर कुछ ढूंढ रही हैं, इनको भी दाने की होती है, कुछ ना कुछ खाने को मिलता रहे। तो यार खाती रहेंगी तो अच्छी बात है, जल्दी बड़ी होंगी, जल्दी सेहत पकड़ेंगी, अंडे शंडे देंगी। और रैबिट्स भी यहाँ देखें, ये तो खाते ही रहते हैं, इनको कुछ भी मिल जाए इन्हें नहीं छोड़ना होता। ये लकड़ी सब्ज़ी हर चीज़ खा जाते हैं, इनके पास कोई भी चीज़ आ जाए ये कहते हैं इसको बस खाना है। तो यार मेरी दो मुर्गा मुर्गी, एक नई वाली जो है वो वहाँ पर बैठे हैं, पुराने वाली यहाँ पर है, और मेरी एक मुर्गी जो न्यू लेके आया हूँ परसों, वो इस केज के अंदर है। वो अंदर जगह बना के बैठी है, मुझे लग रहा है जैसे उसने अंडा देना है। क्योंकि थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था, मेरी एक मुर्गी मुझे कम लगी, मैं केज के पास गया, मैंने उसके अंदर देखा अंदर बैठी थी, तो मुझे लगा कि उसने अंडा देना। फिर मैंने उसको दोबारा केज के अंदर डाला है, तो तब से वो अंदर बैठी है। शायद यार वो अंडा दे दे, मेरी तो दवाई यार वो अंडा दे दे। चलो हम भी फर्स्ट टाइम देखे, हमारे सेटअप पर भी मुर्गी ने अंडा दिया है। तो ये तो मेरी अभी खैर छोटे है ना, ये वाली वाइट वाली मुर्गी, इसको भी आपको पता है 2-3 महीने लग जाएंगे अंडा देने में। तो दुआ करें जो आई है मुर्गी वो अंडा दे दे। और एक और बात मैं आपको पहले पास जाके दिखाता हूँ जी। ये जो हमारे बजीज़ हैं, ये बजीज़ वो देखें, मुर्गा हमारे आवाज़ निकालने की कोशिश कर रहा है। अभी नहीं बोल रहा। तो यार ये हमारे जो बजीज़ है ना, ये देखें आवाज़ बड़ी प्यारी निकालता है। तो क्या बात कर रहे थे, ये जो हमारे बजीज़ है दोस्तों, इनने भी एक अंडा ज़्यादा कर लिया। अब पहले इनके पास हमने एक अंडा देखा था, फिर 2 देखे, आज मैंने चेक किया, आज 3 अंडे इनके पास। अभी वो जो है फीमेल वाली बैठी हुई थी, शायद हो सकता है उसके नीचे भी कोई अंडा हो, 4 हो 5 हो, लेकिन मैंने साइड पे जो देखे थे उसके 3 अंडे पड़े थे, बाकी वो साइड पे एक बैठी थी। अब पता नहीं नीचे भी उसके कोई अंडे थे एक दो जिनको इनक्यूबेट कर रही थी, या पता नहीं वैसे साइड पे बैठी थी। अब क्या मसला क्या मामला है ये नहीं पता, लेकिन 3 अंडे हो गए उनके। और एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ जी, इधर ज़ेब्रा फिंच दोस्तों, ये हमारी ज़ेब्रा फिंच जो है मेल वाला ना, आपने आज तक नहीं सुना ये वीडियो में कि ये चूं चूं करती होगी, लेकिन आज बोल रही है। अभी चुप हो गई, मैं पास आ गया हूँ ना तो चुप हो गई है, अभी देखना बोलेगी। अभी ये हमें अपनी आवाज़ सुनाएगी, बोलो अभी। नहीं अभी नहीं बोल रही, तो इसकी ये देखें बोल रही है अभी। इसकी बोलने की भी वजह मैं बताता हूँ आपको भी। तुम कौन से टाइम की अज़ान दे रहे हो ओजी? तुम इधर क्या कर रही हो? ओजी का भी हमारे का ना पंगा रहता है किसी ना किसी के साथ। इसने पहले वो बड़ी वाली जो मुर्गी है ना, नई वाली मुर्गे को तो नहीं, मुर्गी को इसने मारा है, उसके सर पे चूंचा मारी है। क्योंकि ये खड़ी थी ओजी हमारी, इस केज के डोर पे खड़ी थी इंटों के ऊपर। तो उस मुर्गी ने अंदर जाने की कोशिश की, उसने फिर इसको चूंचे मारी हैं, इसने हमारी ओजी ने उसके सर पे। इसका पंगा रहता है किसी ना किसी के। तो यार मैं आपको बता रहा था कि तुम लोग बाहर आ जाओ, अगर उसने अंडा देना तो वो दे देगी मुर्गी। आज पता नहीं क्या खुद ब खुद केज के अंदर जा रही है, वो दोस्तों अंदर बैठी हैं, मैं उसके पास खुद ही नहीं जा रहा कि यार अगर उसने अंडा देना हो तो चलो मेरी वजह से डिस्टर्ब ना हो जाए, चले हम अंडा ही देखें उसका। तो यहाँ देखें जी, डव यहाँ बैठी हुई है ये प्लेट के ऊपर। खैर इसको छोड़ते हैं, इसको पकड़ेंगे यार। तो हमारी ज़ेब्रा फिंच आगे आके बोल रही है, मैं दिखाता हूँ फिर से। बोलो ना, क्या बात है? अच्छा मैं पास आता हूँ तो चुप हो जाती है। तो यार इसके बोलने की वजह ख़ास है, एक उसकी ये वजह जी, ये मेरे पास आई है जी। ये देखिए ज़ेब्रा फिंच फीमेल वाली, अभी कुछ देर पहले लेके आया हूँ। इसने इधर आवाज़ें निकाली है अपनी, चूं चूं की है, तो मेरे मेल वाले ने उधर ही सुन ली आवाज़, वो उधर से बोलना शुरू कर दिया, इसने इधर से शोर मचाना शुरू कर दिया उसने उधर से। और इसके अलावा यार ये हमारे पास एक बजरी आई है, ये दोस्तों गलती से किसी के हमारे पास आ गए, मेल है ये भी, इसको हम वापस कर देंगे जिसका भी है। अभी दिखाता हूँ मैं आपको, इसको फीमेल को लेके जाते हैं उसके पास। बोलो अब। अच्छा उसकी नज़र पड़ेगी तो ये आवाज़ सुनेंगे ना।
नहीं, अच्छा ये जो है ना बच्चे, इनकी आवाज़ सुनकर थोड़ा थोड़ा बोल रहा है, पर ये कम बोलता है। इसका कलर बड़ा प्यारा है, पर अमानत है हमारे पास किसी की, हम कर देंगे वापस जिसकी भाई की भी हुई। नहीं अभी ये नहीं बोल रहे। ये मुर्गियाँ देखे जी रास्ते में खड़ी हो गई हैं, तो मैं चाह रहा हूँ ये बाहर आ जाए, अगर उसने अंडा देना है वो दे दे। इधर आ जाओ, मैं खुद नहीं पास जा रहा, इनको मैं पकड़ के निकाल तो सकता हूँ, लेकिन यार अगर मैं पास गया ना तो ये ना हो जो मुर्गी बैठी हुई है अंदर, अंडा देना या नहीं देना वो एक अलग बात है, लेकिन वो डर जाएगी। अगर अंडा देना हुआ तो यार सारा सिस्टम ख़राब हो जाएगा। इसलिए मैं दुआ कर रहा हूँ ये खुद ही बाहर आ जाए। पहले तो इनको केज के अंदर जाने की होती थी उलझन के, हमें केज के अंदर ना जाना पड़े, और आज देखें वो लो जी रैबिट भी घुस के अंदर। रैबिट से तो वैसे ही मुर्गियाँ डरती हैं, वो देखें जी। अच्छा वो देखें ना, उसने उस रैबिट को भगाया है, वो खुद नहीं उठ के मुर्गी भाग गई, उसने भगाया। यार दोस्तों पक्की बात है, उसने अंडा ही देना है, मुझे जहाँ तक लग रहा है उसने अंडा ही देना है, क्योंकि अगर रैबिट से वो जैसे डरती है ना तो वो खुद भी बाहर आ सकती थी। इसके अलावा आप लोग क्यों उदास हो दोस्तों? इनको भी चाय दी है मैंने, हमारे जो ने बड़े मज़े से चाय पी है आज। जो ये चाय पसंद आई आपको? जो है हमारा जो चाय का शौकीन है, मानो तो हमारे नहीं पीती, मानो गुस्से में रहती है, सर खुजा रही है अपना। यार इधर आ जाओ तुम लोग ना, उसको तंग करो। एक रैबिट कहाँ गया हमारा? एक ही नज़र आ रहा है यार, इनका भी नहीं पता चलता है, तो कहाँ चले जाते हैं। इसके अंदर ही ना हो, नहीं इसके अंदर नहीं है। ऐसे यार ये ना बड़ा तंग करते हैं। ये देखिए ये पास ही है। अच्छा एक दो वो मुर्गी उठ गई है अंदर से, पता नहीं इनके डर के वजह से उठ गई। अगर तो दोस्तों वो बाहर आ गई ना तो मैं अभी चेक करूँगा क्या उसने अंडा दिया या नहीं दिया, क्या बात है, क्यों बैठी है अंदर। मुझे लग रहा है इनकी वजह से उठ के आई है वो। इन सब ने तंग ही बड़ा किया, कभी ये ओजी जा रही है अंदर, कभी रैबिट जा रहा है, कभी वो मुर्गियाँ जा रही, कभी ये जा रही है। ये देखिए जी गुस्से में आ जाता है मारने के लिए। ये भी मुर्गा भी हमारा किसी ना किसी को मारने के चक्कर में रहता है कि मैं किसी ना किसी की चमड़ी उतारूँ, किसी ना किसी को मारूँ, फेंटी लगाऊँ। इधर आ जाओ ना, वो मुर्गी आ गई बाहर, खुद ही आ गई है। देखते हैं यार मुर्गा, तुम बाहर आओ। नहीं यार कोई अंडा शंडा नहीं है। अच्छा वो फिर वैसे ही बैठी होगी। यार मैं तो बड़ा खुश था, मैं फिर भी हाथ लगा के चेक करता हूँ कोई थोड़ी छोड़ी के नीचे ही ना हो। नहीं यार कुछ भी नहीं है। तुम बाहर आ जाओ, तुम सबने उसे तंग किया, अगर उसने अंडा देना होता तो तुम लोग की वजह से नहीं दिया। नहीं यार उसने कोई अंडा शंडा नहीं दिया, कहाँ गई है ये रही। मुझे यही था कि अंडा दे देगी तो चलो आज हम इसका अंडा पका के खाएंगे, पर इसने ऐसा कुछ नहीं किया, ऐਵੇਂ बस मुझे वहम में रखा है। चलो खैर कोई बात नहीं, अब हम इसको बंद करते हैं ज़ेबरा फिंच को मेल के साथ। उसके अलावा ये बजिस जो है इसके अंदर ही रहेगा, इसको हम वापस करेंगे, जिसकी भी अमानत है हमारे पास वापस करेंगे, क्योंकि पास रखने का यार फ़ायदा कोई नहीं। कॉकटेल कहाँ गई एक फ़ीमेल वाली, वो बॉक्स के अंदर चली गई। लेकिन दोस्तों उसका तूड़ी पे जाके इतनी देर बैठना, उसका कोई रीज़न तो है यार, उसने कोई अंडा शंडा देना है। इंशाल्लाह मेरा ख्याल है ये कल तक हमें ज़रूर अंडा दे के दिखाएगी अपने को, ये लो जी मेरा अंडा, आप लोग खाओ पकाओ इंजॉय करो इंशाल्लाह। जितनी जल्दी हो सकता है मैं कहता हूँ इनके अंडे आए मेरे पास। तो यार यहाँ पर करते हैं हम अपनी वीडियो का एंड। मिलते हैं कल आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। दुआ करना है मेरी मुर्गियाँ अंडे दे दें तो आपके साथ शेयर करूँगा, आपको दिखाऊँगा। तो कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।